रात को सोते समय अगर नाक से खर्राटों की आवाज आए तो हमें क्या करना है? गाय का शुद्ध घी या कैस्टर ऑयल लेना है, 1 चम्मच में आधा चम्मच, उसमें हमें ये दोनों अंगुलियों को डिप करना है और पूरे नॉस्ट्रिल में अंदर से पूरा अंदर तक घुमा के लगाना है 3 बार। और हम देखेंगे हमारा 10-15 दिन में हमारा खर्राटों का आवाज एकदम क्लियर हो गया। जय भगवान।